And very good evening to all the students who are watching the class. Welcome back for a social class. We have already done English class on the first day. Due to my exam that I have already informed you people about IELTS exam, that it is quite late, as on the day of social only it was my exam in Hyderabad. For that did not take your class. Now I have come with the best PPT of social for you people to score the highest. Today we're gonna discuss what are the common questions compulsorily asked from different chapters. Today I'm going to tell you people about all the chapters, what are the compulsorily asked questions every year for 2 marks, 3 marks, 4 marks. I'm talking about 1 marks. So you have to study yourself, because some questions are going to be from exercise, some are from fill up, some will be from center of the books as well. Okay, so for that reason you need to study whole to get one mark answers in your examination. I'm going to keep the links of different packages passing for you people. You will find in description box a package of getting 30 to 40 marks in social, 40 to 50 marks in social, 50 to 60 marks in social, 30 to 40, 50 to 60, and 70 to 80. Those who want to get 30 to 40, they have to just click on that particular description box, then the link. And those who want to get 40, 60, the second one will be there. Third, for 70 to 80 marks, you have to download that particular file and read it. Okay. Apart from that, you will also find the 6 question papers, model question paper of social. Then you'll have an scheme of evaluation of social, what kind of answers board expect from us. Okay, these are the different things you're gonna get from description box that I'll tell you in detail in the end. Okay, this is what about my qualification that I've already talked to people regarding this in the previous class, that I have completed BEd, MA History, MA English, a national level English course, international English courses from different places. I have even certified as a career coach from Mindler, that is USA. I have qualified a British Council test from UK. I have recently passed TESOL Canada board exam, and I am also a qualified teacher of Karnataka teacher eligibility test in social. Social may pass kiya sama Karnataka eligibility test. Recently I have given the academic IELTS test from Hyderabad. Okay, now we are moving towards, as I'm working here as head of social subject department at Wisdom High School in Bidar since 11 years. See, I've been teaching social studies since 11 years. That is, I have started my career in 2011 at Wisdom High School. I'm thankful of the management, Wisdom High School, especially Mr. Mohammed Asifuddin sir, who gave me an opportunity to serve in his school as a social teacher. Since then, I'm working here in Wisdom. That is June 2011 till 2022. I'm working as a social as well as English teacher. Especially, I started my career by teaching social in 2011. Okay. I'm also serving as a board exam evaluator of social since 2014. My board ke paper check karne ke liye 2014 se jata hoon. Aur abhi bhi alhamdulillah, ye saal bhi main form bhara hoon iske liye. These are the related chapter for 2021-22 issued by the case EEB boys and girls. Ye 2021-22 ke hisab se last year jo chapters reduced hue the, common chapters have also been reduced this year as well. From history, chapter number 10 we have, that is political development of 20th century. And from political science, chapter number 5, that is international institution. Whereas from sociology, chapter number 4, social problems. And from geography, I think chapter number 6 or 7, it is mineral, Indian mineral and power sources. This is the last chapter of your geography, that is Indian population, chapter number 11 or 12. It has been also been deleted. This is Indian position and extension. Sorry, it is not deleted. Money and credit, this is deleted. Public finance and budget, this is also deleted from economics. These two are from economics. And from business study, globalization of business,
is also deleted for this year. Okay, these are the deleted chapters, guys. You need to remember while writing the exam. You need to get on marking on the questions which are deleted from this year. This is not okay. You have to study. Whereas these are the chapters which have deleted from different all units of history, political science, sociology, geography, economics, and business studies. I got an opportunity through this virtual, that is online webinar, to help you people to rectify your doubts, your subject related questions, confusions. And also I'm going to answer you people that how you need to go on passing in this exam, even how to score like a distinction result or getting 100 of 100 marks in social. Alhamdulillah, since 2011 I'm teaching here, or ek saal ya do saal ke baad se aaj tak continue 10-11 saal mein maximum students have got 100 of 100 in social. Mere social subject mein 100 में 100 कई बार बच्चे लाए हैं. हर साल एक 5-10 बच्चे सोशल में 100 और 100 लेते हैं. अल्हम्दुलिल्लाह, बाय फॉलोइंग द ट्रिक्स व्हाट आई एम गोइंग टू शो यू पीपल, जो ट्रिक्स से बच्चे 100 और 100 लेते हैं, वही ट्रिक्स मैं आज आपको बता रहा हूं. दैट यू नीड टू रिमेंबर. सी हाउ टू पास सोशल इन बोर्ड एग्जाम. सी फर्स्ट यू नीड टू रिमेंबर हाउ मेनी मार्क्स इज पासिंग. Okay, see, you need to remember, we have a passing marks for social is 28 out of 80. Okay, you'll have 20 marks for your activity, as you people are aware about it. Now, in other subjects, again, in science also, you have 28 marks, Kannada, 28 marks, Maths, 28 marks, Hindi, Urdu, 28 marks. In English, you have 35 marks for passing, okay? It's not 40. Some people get confused over that 40 marks is passing. No, it's just 35. You need to score because there is grammar. Instead of 28, it is 35. As in English, it is of 100 marks paper. For that reason, passing is 35. This is for English medium students I'm talking about, because in Kannada medium, Kannada will be the first language, whereas in Urdu medium, Urdu will be the first language. So there they have to score 35, okay? Whereas in other subjects, common it is 28 marks. See, you need to remember that what kind of paper pattern will be in examination. Question paper pattern kaisa hota, that is also requirement to know. Ki question paper mein kaun se question hai, kitne marks ke aayenge sir. First, we have multiple choice question that are going to be for 8 marks. 8 questions honge, and we have 1 marks again that are also 8. 1 marks ke bhi aapko 8 question aayenge. वेरी इजी क्वेश्चन रहेंगे, ज्यादा कंफ्यूजन मत हो जाइए. मैं जो पैकेजेस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में रखी हूँ, मेजोरिटी ऑफ 1 मार्क्स क्वेश्चंस आर गोइंग टू बी आस्क्ड फ्रॉम दैट ओनली. ठीक है, 2 मार्क्स भी क्वेश्चन हमारे पास 8 रहेंगे, विच इज गोइंग टू बी 16 मार्क्स. 3 मार्क्स क्वेश्चन विल हैव 9. द हाइएस्ट और लार्जर पार्ट ऑफ मार्क्स लाइज इन 3 मार्क्स क्वेश्चन. देन फॉर 4 मार्क विल हैव 4 क्वेश्चन, दैट इज फॉर 16 मार्क्स. एंड मैप इज गोइंग टू बी फॉर 5 मार्क्स. In that, you have 1 mark for drawing, whereas 4 mark for location. Guys, I am going to give you 5 important maps with location in this PPT and description box also. और उसी में के locations आएंगे, इंशाल्लाह. ठीक है, 4 में से कम नहीं बोले 3 तो पकड़ के चलो. मैं तो 4 के 4 compulsory आते, but अब 4 के 4 में अगर एक नहीं आया तो सर तुम बोले थे नहीं आए बोलते हैं, इसलिए बता रहा हूँ मिनिमम 3 पकड़ के चलिए. अब परसों के एग्जाम में तो पूरे थे उसमें के. ठीक है, तो ये 3 तो मिनिमम कंपल्सरी रहेंगे. एक मैप आप कैसा भी थोड़ा कोशिश कर लीजिए मैप अच्छा उतारने की, समहाउ दे आर गोइंग टू गिव यू 1 मार्क फॉर दैट. बट इंपॉर्टेंट थिंग इज अबाउट लोकेशंस ओनली. ठीक है, तो लोकेशन मैं बताता हूँ. सो इस पेपर इज गोइंग टू बी फॉर 80 मार्क्स. So chapter-wise important questions today I'm going to show you people what are the commonly asked questions compulsorily from the chapters.
First chapter, we have advent of Europeans to India, that is arrival of Europeans to India. In that, how did trade take place between India and Europe during Middle Ages? Common questions are going to be asked from this chapter. Are if one marks, if you talk about one marks, what was the main route to for the trade of Indian spices to move to European country? It was Constantinople. It was captured by Ottoman Turk in 1453. Again, new sea route was discovered by Vasco da Gama in 1498. ये वन मास में आने वाले क्वेश्चंस आपके, तो ये इसी से रिलेटेड रहेंगे. सबसे पहला कि ट्रेड से रिलेटेड, हाउ द ट्रेड हैज बीन डन बिटवीन इंडिया एंड यूरोपियन कंट्री. और वो भी क्वेश्चन आ सकता कॉमनली वन मास के लिए कि व्हाट वाज व्हिच नेम द कंट्री व्हिच हैड मोनोपोलाइज्ड. मोनोपोलाइज माने मोनोपोली जिसकी थी, कौन अकेला सेलर था इंडिया में. एशियन कंट्रीज में इट वॉज अरब, वेरस इफ यू टॉक अबाउट यूरोपियन इट वॉज इटाली. तो ये भी क्वेश्चन कॉमनली वन मार्क्स में आ सकते हैं. डिस्कस द रीजन रिजल्टेड इन द डिस्कवरी ऑफ न्यू सूरत टू इंडिया. दिस इज द कॉमन रीजन दैट ये रीजंस क्या थे हम सबको मालूम है. एज द कॉन्स्टेंटिनोपल वॉज द ओनली लैंड एंड सी रूट टू इंग्लैंड, सॉरी टू यूरोपियन मार्केट, एंड इट वॉज कैप्चर्ड बाई ओटोमन तुर्क, एंड दे स्टार्टेड लिविंग हेवी टैक्सेस बिकॉज ऑफ विच ट्रेड हैज बीन स्टॉप्ड. They started finding new sea route to India. Somehow, Vasco da Gama has reached India in 1498. That is at Calicut, Kappadu near Calicut in 1498, after 10 and a half months of traveling. Okay, a voyage. Then third question is going to be about reasons and results of Plassey. Ye compulsory question aayega, guys. Aapko causes mein normally you might have remember ke sabse pehle to misuse of dastaks. Second, mending of fort without Nawab's permission. ठीक है, ये कुछ reasons है Battle of Plassey की that you need to remember. And Black Room tragedy in which 146 soldiers were killed by him by capturing in the fort, William Fort by Siraj-ud-Daula. उसी लिए वो याद रखना जरूरी है. Results में हम देखेंगे Siraj-ud-Daula was defeated and killed. Mir Jafar was brought on the place of Siraj-ud-Daula. And Mir Jafar कौन था क्वेश्चन आ सकता. Who was Mir Jafar? Mir Jafar was the person one who used to give the military support to Siraj-ud-Daula. Mir फिर Battle of Plassey में क्यों support नहीं करा. There was an agreement between Mir Jafar and British that if he does not support Siraj-ud-Daula, he is going to be made as next Nawab. For that reason, he did not support. So he became सबसे पहले Siraj-ud-Daula, फिर Mir Jafar, फिर उसके बाद में again Mir Qasim, and at the end Mir Jafar was again made the Nawab. Now what was the result of Battle of Buxar? ये भी question आ सकता है आपको दो मास के लिए, मगर ज़्यादा question chances ये है, उसके बाद थोड़े कम chances के हैं. अब Battle of Buxar, we know that it was fought by Mir Qasim with combined army of Shuja-ud-Daula and Nawab of Awadh as well as Shah Alam II. तीनों मिलके attack कर अंग्रेजों पे, but they were defeated. Shah Alam had gave to Diwani right to the Britishers. What is Diwani? We bole question exam mein. Ab aap likhenge Diwani is a girl who roams in our street. Par ko dalenge na to. It was revenue, which was it was the right to collect revenue on Bengal, Bihar and Odisha. Wo question aa sakta hai. Shah Alam second jo hai Diwani right diye. Shuja-ud-Daula ko 50 lakh fine dena pada. ठीक है, बैटल ऑफ बक्सर 1764 में हुआ. ये ईयर याद रखना जरूरी है. देखें ये 1757 है, ये 1764 है. ठीक है, वो भी याद रखना जरूरी है. यस, रीजंस एंड बट रिजल्ट्स ऑफ थर्ड कार्नेटिक वार. पहले तो कॉमन सीधा आपको मालूम जाना, वन मास में क्वेश्चन आ सकता है. बिटवीन होम कार्नेटिक वार्स हैव टेकन प्लेस बिटवीन फ्रेंच एंड ब्रिटिश. ये क्वेश्चन याद रखना जरूरी है. ठीक है, फर्स्ट बैटल ऑफ फर्स्ट कार्नेटिक वार में आपको ट्रीटी ऑफ एक्सल चप्पले साइन हुआ. सेकेंड बैटल ऑफ सेकेंड कार्नेटिक वार में आपको ट्रीटी of Paris sign hua. Third isme it was a battle of Vandivash. Wo yaad rakhna hai aapko, ye incidents kaun hue kahan kare aur ye dono ke beech mein hue. Third Carnatic war ka result kya hai, French lost completely against the Britishers. Mane French ka pura rule khatam ho gaya. Third Carnatic war ko aur ek naam se bhi jana jata hai, battle of Vandivash. एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है व्हाट इज द अदर नेम फॉर कार्नेट थर्ड कार्नेटिक वार, बैटल ऑफ वैंडीवाश. एग्जाम में क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है इन विच
In which Carnatic War French lost completely बोले तो third Carnatic War. इस तरह के questions. Describe the system of dual governments. अब सबसे पहला question आता dual government का. ये दो मास में कई बार question पूछा है. पहले आप याद रख लीजिए who started dual government होता. It was started by Robert Clive in 1765. Very next year of Battle of Buxar. ये याद रहना है. सिराज रॉबर्ट क्लेव चालू करा. व्हाट इज ड्यूल गवर्नमेंट अगर पूछा दो मास में. ड्यूल गवर्नमेंट इज अ गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस्ड बाय रॉबर्ट क्लेव. अकॉर्डिंग टू दिस ब्रिटिशर्स वर एबल टू टेक कलेक्ट द लैंड रेवेन्यू वेयरएस नवाब्स हैव टू लुक आफ्टर द डिस्पेंसिंग ऑफ जस्टिस एंड अदर वर्क्स. ये याद रहना है. फिर 1767 में रॉबर्ट क्लेव इंडिया से वापस इंग्लैंड चला गया. वहां जाने के बाद उसको मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाए. ये भी कुछ जनरल चीजें इस क्वेश्चन से इस लेसन से रिलेटेड आपको याद रहना जरूरी है. Now, second chapter extension of British rule के अंदर आपको what were the conditions subsidiary alliance explain. ये question भी आया है. Subsidiary alliance पहले कौन चालू करा ये याद रखना है आपको. जहन में रंदे. Subsidiary alliance was introduced by Lord Wellesley. सबसे पहला question याद रखना आप. One mass में आया question. परसों के exam में आया preparatory में. Who introduced subsidiary alliance? Lord Wellesley कब चालू करा? 1798. ये भी याद रहना है आपको. सब्सिडरी अलायंस क्या था? इट वाज एन एग्रीमेंट साइंड बाय अ किंग. हु साइंड सब्सिडरी अलायंस? दे हैव टू मेंटेन द ब्रिटिश आर्मी. दे हैव द ब्रिटिश विल कीप अ रेसिडेंट. ब्रिटिश रेसिडेंट विल बी देयर इन द किंगडम ऑफ द किंग हु साइंड दिस. ब्रिटिश बिकेम फ्री फ्रॉम द एक्सपेंसेस ऑफ आर्मी. Fourth, सबसे अहम चीज that the king who signed this are not having right to wage war with any kingdom. They are not allowed to sign any treaty with any other kingdom or king except without taking the permission from Britishers. The first, ये भी question आया कई बार, who was the first to sign subsidiary alliance in India? Name the Indian ruler who signed subsidiary alliance first. It was Nizam of Hyderabad. ये बहुत जरूरी question है. कई बार एग्जाम में आए. सेकेंड वी हैव थर्ड एंग्लो मराठा वार. तीन मराठा वार हुए थे क्योंकि ब्रिटिशर्स मराठास को डिफीट करके मराठा की सल्तनत पे अटैक करके अपने तरफ कर लेना चाहते थे. फॉर दैट रीजन दे हैव फाउट थ्री एंग्लो मराठा वार. आप देखेंगे फर्स्ट एंग्लो मराठा वार माधवराव के बारे में है. सेकेंड एंग्लो मराठा वार अलग अलग ऐसे रूलर्स के बारे में कंटिन्यू चला हुआ है. एट द एंड इन थर्ड एंग्लो मराठा वार दे हैव लॉस्ट अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स एंड ब्रिटिश गॉट कंट्रोल ओवर देम एंड दे बिकेम द पपेट ऑफ द ब्रिटिशर्स. बाद में ब्रिटिशर्स के गुलाम बन गए. नाउ अबाउट डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स. ये भी क्वेश्चन जरूरी है. सबसे पहला क्वेश्चन तो याद रखना डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स कौन इंट्रोड्यूस करे. इट वॉज इंट्रोड्यूस बाई लॉर्ड डॉलहौजी. इट वॉज अ कॉमन क्वेश्चन हु इंट्रोड्यूस्ड A doctrine of lapse. It was introduced by Lord Dalhousie. What is doctrine of lapse? It is a policy according to which if a king does not have a natural heir, their kingdom will be lapsed to the Britishers. माने अगर किसी के पास अपना खुद का जातिया बेटा नहीं है तो वो सल्तनत डायरेक्ट अंग्रेज के कंट्रोल में चलेंगे. Because Britishers were aware about the condition of some kingdoms of India who do not have a natural heir, they have adopted a kids. Take an example of Kitturani Chinnamma, Shivalingappa. जो बच्चे को उन्होंने अडॉप्ट करे थे बट दे वर नॉट अलाउइंग. मेनी किंगडम्स वेंट अंडर द कंट्रोल ऑफ द ब्रिटिशर्स ड्यू टू सब्सिडरी ड्यू टू डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स. जैसा कि एक एग्जांपल हमारे सामने सतारा है, झांसी है, समलपुर है, उदयपुर है, जयपुर है. राइट, दीज आर द प्लेसेस विच आर डायरेक्टली वेंट अंडर द कंट्रोल ऑफ द ब्रिटिश विदाउट एनी ब्लडशेड. एग्जाम में क्वेश्चन आता है नेम द एरियाज विच वेंट अंडर द कंट्रोल ऑफ द ब्रिटिशर्स विदाउट एनी ब्लडशेड. माने बगैर लड़ाई झगड़े के ब्रिटिशर्स कंट्रोल में कौन से एरियाज आ गए बोले तो झांसी, समलपुर, उदयपुर, जयपुर. समझ में आ रहा है? दीज आर द डिफरेंट एरियाज विच हैव गॉन अंडर द कंट्रोल ऑफ द ब्रिटिशर्स विदाउट एनी ब्लडशेड. तो इसके ऊपर भी क्वेश्चन आ सकता है आपको. मैं 3 मास 4 मास 2 मास से क्वेश्चंस कवर अप कर रहा हूं बॉयज एंड गर्ल्स. रिमेंबर नाउ दिस इज द नेक्स्ट चैप्टर इंपैक्ट ऑफ द ब्रिटिश रूल इन इंडिया. इलस्ट्रेट द जुडिशियल सिस्टम फॉर्मुलेटेड माने मेड थ्रू ईस्ट इंडिया कंपनी. कौन से सिस्टम ब्रिटिशर्स बनाए थे जुडिशियल सिस्टम उसके ऊपर क्वेश्चन आया है. व्हाट आर द मेजर्स अंडरटेकन एट द टाइम ऑफ ब्रिटिश पुलिस सिस्टम. सबसे पहले पुलिस सिस्टम इंडिया में कौन चालू करा ये क्वेश्चन आपको याद रखना है. वन मास के वास्ते इट वॉज लॉर्ड कॉर्नवालिस. इसके ऊपर कई क्वेश्चन आ सकते हैं. हु स्टार्टेड फर्स्ट टाइम पुलिस सिस्टम इन इंडिया एंड हु अपॉइंटेड द कोतवाल या एसपी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस. ये पोस्ट कौन स्टार्ट करे. लॉर्ड कॉर्नवालिस. सिविल सर्विस एग्जाम इंडिया में कौन चालू करे. लॉर्ड कॉर्नवालिस. फिर पुलिस सिस्टम कौन चालू करे. लॉर्ड कॉर्नवालिस.
कई चीजें जो है लॉट वन वाली चालू करे, सो ये नाम रहना याद रहना जरूरी है आपको। फिर परमानेंट जमींदारी सिस्टम, इसका और एक नाम भी एग्जाम में आ सकता है आपको, जमींदारी सिस्टम इज आल्सो कॉल्ड एज परमानेंट सिस्टम। कभी कभी कंफ्यूजन करता है एग्जाम में आपको होना, बल्कि डिस्क्राइब अबाउट द परमानेंट सेटलमेंट सिस्टम, परमानेंट रेवेन्यू सिस्टम, समझ में आ रहा है। तो यहाँ पे याद रखना है आपको, परमानेंट इज आल्सो सेम एज जमींदारी, में दोनों मिला के लिखूं आपको कंफ्यूज नहीं होना बल्कि। देन इंडियन फार्मर्स वर बोर्न इन डेप्थ, लीव इन डेप्थ एंड डाइड इन डेप्थ, इसके ऊपर भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आया है। बिकॉज फार्मर्स हैव टू पे लॉट्स ऑफ टैक्सेस, दे बिकेम वेरी पुअर, दे वर अनेबल टू पे द टैक्सेस व्हेन द क्रॉप्स फेल्ड, बिकॉज ब्रिटिशर्स कंपलसरी पैसे दे बोलते थे वेदर द क्रॉप्स फेल और नॉट, तो देर वॉज नो एनी काइंड ऑफ कंसेशन। मेक ए लिस्ट ऑफ एफेक्ट्स ऑफ ब्रिटिश एजुकेशन, ये तो कंपलसरी क्वेश्चन, परसों भी आप देखे होंगे प्रिपरेटरी एग्जाम में क्वेश्चन आया है, तो ये क्वेश्चन भी कंपलसरी आता है। इंग्लिश के इंग्लिश एजुकेशन बोलेंदे या ब्रिटिश एजुकेशन बोलेंदे, अब ये कौन चालू करे, इसके ऊपर भी क्वेश्चन वन मार्क्स में आया है बॉयज, विलियम बेंटिक, ठीक है। विलियम बेंटिक स्टार्टेड इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया, मॉडर्न एजुकेशन इंडिया में चालू करे। फिर एक क्वेश्चन आ सकता है, हु प्रिपेयर्ड द रिपोर्ट फॉर इंग्लिश एजुकेशन इन इंडिया, इट वॉज प्रिपेयर्ड बाई लॉर्ड मकाले। लॉर्ड मकाले को जिम्मेदारी दिए थे कि आप एक रिपोर्ट तैयार करो इंडिया के अंदर एजुकेशन चालू करेंगे बोल के, इट वॉज प्रिपेयर्ड बाई लॉर्ड मकाले। लॉर्ड मकाले का पूरा नाम है लॉर्ड थॉमस बैमिंगटन मकाले, इन्होंने एक रिपोर्ट दिए, वो रिपोर्ट के बाद में जो है इंडिया के अंदर इंग्लिश एजुकेशन कॉमन करे। और ये डिफरेंस आ सकता है आपको कि जमींदारी सिस्टम रियोतवारी सिस्टम में क्या फर्क है, यहाँ जमींदारी कलेक्ट जमींदार कलेक्ट करते थे, यहाँ फार्मर्स को जाके पैसे देना पड़ता था, ऐसा दो रेवेन्यू सिस्टम के बीच में डिफरेंस भी आपको पूछ सकता है एग्जाम। इसके अलावा दूसरे क्वेश्चन आप ज्यादातर पढ़ने की कोशिश मत करिए, टाइम कम है, आप ये पढ़ लेंगे तो भी कम से कम आराम से 60-70 मार्क्स आपको 80 में से गारंटी के साथ आ जाते। About opposition to British rule in India, how did Hyder Ali come to power? ये Hyder Ali come to power कैसे, Hyder Ali कैसा तख्त पे बैठे, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि उस वक्त वडेयर डायनेस्टी बहुत ज्यादा कमजोर थी, उनका राजा मर गया था, मिनिस्टर्स वगैरह सल्तनत चला रहे थे, and he was very strong, इसीलिए उन्होंने अटैक करके जो है सल्तनत को अपने कब्जे में ले लिया, ये जरूरी है। उसके बाद चार एंग्लो मैसूर वार हुए अंग्रेजों के बीच में और हजरत टिपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह हैदर अली के बीच में, जिसमें फर्स्ट एंग्लो मैसूर वार अगर हम देखेंगे, इट वॉज फाउट बाय हैदर अली अगेन द ब्रिटिशर्स, समहाउ ही मैनेज्ड टू कैप्चर मद्रास फ्रॉम द ब्रिटिशर्स, मद्रास कब्जा कर लिए, उसके बाद ब्रिटिशर्स बोले नहीं हैदर अली भैया तुम हम दोस्ता हो जाएंगे, आज के अटैक ना को करें, उनको एग्रीमेंट साइन करे मद्रास ट्रीटी एग्रीमेंट, वो साइन करने के बाद में मद्रास ब्रिटिशर्स को वापस कर दिए। मगर सेकेंड एंग्लो मैसूर वार में जब मराठास वगैरह निजाम वगैरह अटैक करने आए हैदर अली के ऊपर, तो ब्रिटिश डिड नॉट कम टू सपोर्ट, इवन दे केम विद देम टू अटैक एंड डिफीट हैदर अली। हैदर अली इसलिए सेकेंड एंग्लो मैसूर वार में हार गए, विथ सेकेंड एंग्लो मैसूर वार में मंगलूर पीस ट्रीटी साइन हुई। थर्ड एंग्लो मैसूर वार हजरत टिपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह लड़े और उसके अंदर भी उन्होंने हार गए, इसीलिए वहां श्रीरंगा पुरंदर ट्रीटी जो है साइन करे, जिसमें उनको 2 करोड़ से ज्यादा क्या तो उनको फाइन लगाए, फिर ह्यूमिलिएटिंग ट्रीटी साइन करे, और इस वक्त इनको मजबूर भी करे कि सब्सिडरी अलायंस आप साइन करो, तो उन्होंने बोले नो, लिविंग 1 डे लाइफ ऑफ अ टाइगर इज बेटर देन लिविंग 100 ईयर्स लाइफ ऑफ अ वोल्फ। इसी वक्त बोले सोनो के 1 साल 1 दिन की शेर की जिंदगी 100 साल गिदड़ की जिंदगी से बेहतर है बोल के। तो ये वो ट्रीटी है जिसके अंदर उनको बहुत ज्यादा फाइन देना पड़ा, इवन ही हैंडेड ओवर 2 of his sons एज हॉस्टेजेस। फोर्थ एंग्लो मैसूर वार, इसके ऊपर कई क्वेश्चन आपको आ सकते हैं। 1799 चार क्वेश्चन वन मास में आते हैं, याद रख लो। When was Fourth Anglo-Mysore War taken place? 1799. When was Fourth Anglo-Mysore War ended? 1799. When did Mysore Dynasty come to an end? 1799. When did Tipu Sultan Rahmatullah Alayh died? 1799. When did Mysore Dynasty was shared among Nizam, Wadeyars and all? 1799. समझ में आ रहा है? ये पूरे जो है 1799 में याद रहने, ये Fourth Anglo-Mysore War का क्वेश्चन आया तो क्या बोलेंगे आप? मैसूर डायनेस्टी केम टू एन एंड, हजरत टिपू सुल्तान रहमतुल्लाह डाइड, ये सब उसके बारे में डिटेल हम लिखेंगे। उसके बाद रजिस्ट्रिंग दोंडैया वैक के ऊपर भी कई बार क्वेश्चन आया है 4 मार्क्स में बोर्ड एग्जाम में, उनके बारे में पढ़िए कंपलसरी, पुट्टा बसप्पा का नहीं तो दोंडैया वैक, दोनों में से एक का कंफर्म एग्जाम में आता है। हलगली बेदास का तो आप परसों देखे होंगे, प्रिपेटरी एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आया है। हलगली बेदास इज अ प्लेस
in Karnataka, Mudol district of Karnataka, there they have declared the village as Swatantra Halli. Mane apne gaon ko declare kar diya independent uno. And they said that nobody should allow, nobody should enter, especially Britishers. When Britishers were entering into the village, they said to wear the Gandhi cap. When Britishers rejected, they killed them. Again, Britishers came into the village and killed many people who have killed their officers. This incident came to be known as Halagali revolt because they were hunters from many generation. Unke paas guns the, wo guns diyo bole to guns nahi diyo no. So Britishers have fought against them. Even some other villages also supported them, but they were defeated. ठीक है? तो ये भी questions जरूरी है याद रखेगा. पहले तो ये याद रख लियो आप, ये लेसन के नाम को कई नामों से बुलाया जाता है. फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, रिवोल्ट ऑफ 1857, द ग्रेट रेबेलियन या रेबेलियन ऑफ 1857, अपराइजिंग ऑफ 1857, कई नामों से इसे बुलाया जाता है. और एक नॉर्मल नाम है कि फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, यहाँ पे बता रहा है सिपाही मटीनी भी इसे कहा जाता है, सिपाही मटीनी. अब एग्जाम में आपको क्वेश्चन कंफ्यूज करके होना क्या करता हूं, व्हाट वर द कॉजेस ऑफ सिपाही मटीनी. ठीक है, सिपाही मटीनी बोल के भी इसका नाम है, ये भी याद रहता है एग्जाम के अंदर. व्हाट आर द कॉजेस ऑफ सिपाही मटीनी बोले तो यू नीड टू राइट इट वाज सेम फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस. अब ये सिपाही मटीनी कौन बोले, ये भी कुछ एग्जाम में के व्हाट डिड द ब्रिटिशर्स ब्रिटिश हिस्टोरियन से कॉल दिस फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, बोलते सिपाही मटीनी. व्हाट डिड हु कॉल्ड इंडियन स्ट्रगल एज फर्स्ट वॉर ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंस, तो वहां बोलेंगे हम के इंडियन हिस्टोरियंस. तो याद रखना, कब हुआ था, 1757 में, ये भी जरूरी है याद रखना आपको. ठीक है, और हाउ डिड इकोनॉमिक पॉलिसीज रिजल्ट इन द मटीनी, ये भी लिखना है, ये भी क्वेश्चन याद रखिए आप. इमीडिएट कॉजेस क्या थे, सबसे पहला इमीडिएट कॉज तो ये था कि ब्रिटिश इंट्रोड्यूस रॉयल एनफील्ड, अ बुलेट गन विच वॉज स्मियर्ड, द बुलेट्स विच आर यूज इन दैट स्मियर्ड बाय द फैट ऑफ काउ एंड पिग. काउस वर होली or sacred for Hindus, whereas PIG was blandishment, or you can say it is prohibited for Muslims. इसीलिए यहाँ सबसे पहले मिलिट्री जो है लड़ना चालू कर दिया. List out the reasons for the failure. ये compulsory दोनों में से question confirm है आपको 4 marks में exam में. There was no unity among the Indian people, no any modern weapons. There was no proper leader to guide the struggle, right? And Indians king supported the Britishers. Indian soldiers looted Indians, because of which Indians lost their faith on the soldiers. ये कुछ ये answers common इसके अंदर के रहेंगे. Queen Elizabeth क्या हमारे को promise करी, इसके ऊपर इसको question confuse कर सकता है आपको कि Magna Carta बोलता है, क्या बोलता है,
Magna Carta. What was the Magna Carta? बोला तो क्या बोलेंगे? Magna Carta माने great announcement by Queen Victoria. कौन थी उस वक्त? Queen Victoria थी. Queen Victoria का सबसे बड़ा announcement क्या था? बोला that Indians will be given a responsible government, right? आज क्या कोई religious involvement नहीं लेंगे? आप हम we are failed to understand your problem. और उनको ये भी मालूम होगा कि हम जब तक हिंदुस्तानियों का दिल नहीं जीतेंगे तब तक हम इंडिया में हुकूमत नहीं कर सकते. तो ये सब चीजें जो है इसके अंदर उन्होंने रेस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट देंगे करेंगे उनको. इसमें आपको डिस्कशन करें एफर्ट्स ऑफ 1857 रिवोल्ट. ईस्ट इंडिया कंपनी का रूल खत्म हो गया. ये सब इसके एफर्ट जो है हम आपको लिखना है. ब्रिटिश अंडरस्टूड दैट दे कैन नॉट रूल इन इंडिया अंटिल दे अंडरस्टैंड द अंटिल दे विन द फेथ ऑफ इंडियंस. ये सब इसके एफेक्ट्स है. कंपलसरी रीजन से एफेक्ट एक क्वेश्चन कंफर्म है 3 मार्क्स के वास्ते बोर्ड एग्जाम में या 4 मार्क्स के वास्ते. ठीक है जस्ट मिनट. Okay, now about freedom movement. Next chapter. What are the common demands put forward by the moderates to Britishers? Ab moderate kaun the? 1 month mein agar question aana to moderate kaun the? Who were moderates? Moderate were those who put their demands peacefully in front of Britishers to fulfill it. Mane peacefully Britishers samne rakhte the. Who have faith in the constitution of Britishers? Jo British constitution bharosa karte the. Inke oppositor the jo radicals. Who called moderate as political beggars? ये भी क्वेश्चन कई बार एग्जाम में है कि who called moderates as political beggars? It was radicals who opposed the methods or soft attitude of moderates. Third, the revolutionaries who used to believe in attacking the Britishers through violent method, that is by using pistol, guns and all. तो उनके ऊपर 1 मास में क्वेश्चन आते थे आपको. तो ये डिमांड्स क्या रखे थे इसके ऊपर क्वेश्चन आता है कि first reduce the military expenses. 11 डिमांड्स रखे थे उन्होंने. याद रहते आपको ये मिलिट्री एक्सपेंसेस खत्म करो, इंडियंस को जाए मालूम सेल टैक्स निकालो और दीगर दूसरे जो इंडियंस के प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व करो. इंडिया के इंडस्ट्रीज बंद हो रही है उनको चालू करो. इंडिया का पूरा रॉ मटेरियल उधर ले जा रहे हैं आप, हमारे इंडिया के इंडस्ट्रीज बंद हो जा रही है. उसके ऊपर सबके ऊपर क्या मालूम डिफरेंट उन्होंने सजेशन रखे थे ब्रिटिशर्स को. डिस्क्राइब द थियरी ऑफ वेल्थ ड्रेन. ये बहुत अहम क्वेश्चन है, 2 मास में एग्जाम में कॉमनली आ सकता है. क्वेश्चन क्या आता है? सॉरी फर्स्ट इसका आंसर क्या लिखना है आपको? दादा भाई नरोजी. ये याद रखना आपको. एग्जाम में 1 मास में अगर पूछना है क्या पूछता है? हु गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ दादा भाई, सॉरी हु गेव द कॉन्सेप्ट ऑफ ड्रेन थ्योरी. इट वॉज गिवन बाई दादा भाई नरोजी. वॉट वॉज ड्रेन थ्योरी? ड्रेन माने होता है एम्प्टी, ड्रेन ऑफ इंडिया वेल्थ. तो बोलेंगे इंडियन गुड्स as well as Indian raw material as well as Indian wealth has been transferred to England by Britishers through different methods, by giving highest salary to their soldiers, giving lots of pension to the people who have worked from the Britishers in India. Sabko bain diya paise dene wajah se India ka pura daulat khatam ho gaya. Indian our country has become a hub for raw materials. Kai industrial revolution hua England mein. Kya ho gaya? Industrial revolution. Ye bhi question aaya 1 month mein ki where did industrial revolution take place? It was in England. इसकी वजह से इंडिया के इंडस्ट्रीज बंद हो गए. व्हाट इज इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन माने? एस्टैब्लिशिंग ऑफ लार्ज नंबर ऑफ इंडस्ट्रीज इज कॉल्ड इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. इट वाज टेकन प्लेस इन इंग्लैंड. दैट हैज रिजल्टेड लार्ज नंबर ऑफ क्लोजिंग ऑफ इंडियन इंडस्ट्रीज एंड मेनी ऑफ इंडियन सोल्जर्स बिकेम अनएम्प्लॉयड. एक्सप्लेन द रोल ऑफ बाल गंगाधर तिलक. ये तो बहुत आया मैं. 4 मार्क्स में कंफर्म क्वेश्चन है. अब याद रखो 5 लोगों के बारे में बता रहा हूं, एक के बारे में कंफर्म 5 मार्क्स में एग्जाम में आ सकता है. कभी कभी बाल गंगाधर तिलक के ऊपर 2 मार्क्स में भी आया क्वेश्चन. कैसा आया? बाल गंगाधर तिलक की फोटो दे दिया, फोटो देखो उनके बारे में क्वेश्चन डाला. हु इज ही? व्हाट इज हिज कॉन्ट्रीब्यूशन? बाल गंगाधर तिलक इज अ रेडिकल, क्योंकि 3 थे रेडिकल में, बाल पाल लाल, दैट इज बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक, लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पॉल. 3 लोग थे. ठीक है, बाल गंगाधर तिलक और 3 रेडिकल्स थे. ये तीनों के बारे में तो इनको भी एक रेडिकल थे. सबसे पहला डालना कॉन्ट्रीब्यूशन क्या था बोले तो ही रोट अ बुक इन जेल. इनको जेल में डाले थे न्यूज पेपर में गलत लिखने की वजह से, ब्रिटिश के खिलाफ लिखने की वजह से. सो ही रोट अ बुक गीतांजलि. ठीक है,
गीता रहस्य, इन्होंने एक बुक लिखी थी याद रखना वो भी। तीसरी चीज, इनके दो न्यूज़पेपर्स थे, केसरी इन मराठी, मराठा इन इंग्लिश, ये दो न्यूज़पेपर याद रखना है आपको। फिर ही स्टॉप द पार्टीशन ऑफ बंगाल इन 1905, जब 1905 में पार्टीशन ऑफ बंगाल, तब एंड ही आल्सो सपोर्टेड स्वदेशी मूवमेंट, जिसकी वजह से ब्रिटिशर्स विड्रॉ द पार्टीशन ऑफ बंगाल कॉन्सेप्ट और द परमिशन इन 1911। तो ये इसमें बहुत ज्यादा अहम भूमिका निभाए। देन व्हाट वर द रीजंस फॉर विड्रॉल ऑफ पार्टीशन ऑफ बंगाल, ये रीजंस क्यों निकाले? सबसे पहले, इंडियंस हैव बीन रिक्वेस्टेड टू यूज इंडियन गुड्स, बैन ऑन द गुड्स ऑफ यूरोपियन, राइट? देयर वर मेनी प्रोटेस्ट अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स रिगार्डिंग दिस। ब्रिटिशर्स वर ट्राइंग टू डिवाइड हिंदूज एंड मुस्लिम्स इन बंगाल, because one part of the Bengal was completely Hindu, whereas other part has completely Muslims. So divide karna chahte the on the name of development. Hum develop karna chah rahe Bengal ko. Ek admi nahi kar sakta, do logo mein divide karke hum develop karna chah rahe. They showed the reasons, but somehow it was managed to cancel in 1911. Ye yaad rande, partition of Bengal kab hua? 1905. Kab khatam hua? 1911. Ye dono question abhi yaad rana zaruri hai. Theek hai, one mass mein aa sakte hain aapko. अच्छा, पार्टीशन ऑफ बंगाल, हु गेव द परमिशन टू सेपरेट और डिवाइड बंगाल, बोले तो ये भी याद रखना, लॉर्ड कर्जन, राइट? लॉर्ड कर्जन, ये क्वेश्चन भी आया है क्वेश्चन एग्जाम में के हु सपोर्टेड द पार्टीशन ऑफ बंगाल, नेम द ब्रिटिशर्स हु पुट दिस मेथड या दिस प्रपोजल, लॉर्ड कर्जन, ठीक है? ये क्वेश्चन अहम है, पांच क्वेश्चन आपको इसमें से, चार क्वेश्चंस इस लेसन में से, ठीक है? नाउ एरा ऑफ गांधी, एरा ऑफ गांधी में आपको डिस्क्राइब द रोल ऑफ गांधी जी। हाँ, मैं अभी बता रहा था आपको कि पांच लोगों के बारे में पढ़ना कंपलसरी, आपको चार मार्क्स गारंटी से आपको मिल जाते हैं। सबसे पहले बालन तिलक जी, सेकंड गांधी जी, थर्ड सुभाष चंद्र बोस जी, फोर्थ जवाहरलाल नेहरू जी, फिफ्थ अंबेडकर जी, ठीक है, माय फेवरेट। ये पांच लोगों के बारे में कंपलसरी आपको पढ़ना है, तो एक के बारे में कंफर्म चार मास में आता है, कभी कभी उनके बारे में चार मास में आपको बालगण तिलक की फोटो देखो दो मास में भी आ सकता है, ठीक है, सेपरेट, मगर चार मास में क्वेश्चन कंफर्म है। तो चारों पांचों बारे में पढ़िए। गांधी जी का क्वेश्चन इस तरह से आएगा, व्हाट वाज द रोल ऑफ गांधी जी इन फ्रीडम स्ट्रगल। पहले तो बता देना, गांधी जी ज्वाइंड फ्रीडम स्ट्रगल इन 1920, फ्रॉम 1920 टू 1947 का जो पीरियड है 20 ईयर्स का, उसमें उसे गांधीयन एरा कहा जाता है। गांधी जी के टूल्स क्या थे पूछ सकता है आपको, नॉन कोऑपरेट, क्या बोलते हैं, सत्याग्रह, नॉन वायलेंस, समझ में आ रहा, फास्टिंग, ये कुछ गांधी जी के टूल्स यूज करते थे गांधी जी। लिस्ट ऑफ द प्रोग्राम ऑफ नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट की क्या क्या चीजें फॉलो कर रहे थे, प्रोग्राम्स, ऑब्जेक्टिव्स क्या थे, कैसा फॉलो कर रहे थे, दैट यू हैव टू राइट। चौरी चौरा इंसिडेंट बहुत जरूरी है, चौरी चौरा इंसिडेंट, इट हैज टेकन प्लेस इन यूपी। कब हुआ? नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट जब चल रहा था तब हुआ, क्योंकि चौरी चौरा इंसिडेंट में पीसफुल प्रोटेस्टर्स एक जगह एक शराब की दुकान के बाहर, एरेक शॉप बोल के दी आपकी रेटर में, तो वहां पे ठहर कर उसे शराब की दुकान को बंद कराने की कोशिश कर रहे थे, ब्रिटिश पुलिस वाले आके एक प्रोटेस्टर को खत्म कर डाले वहां पे, जिसकी वजह से एंग्री प्रोटेस्टर्स केम टू द पुलिस स्टेशन एंड दे वर जस्ट अबाउट टू आस्क द पुलिसमैन दैट व्हाई दे किल्ड द पर्टिकुलर प्रोटेस्टर, साइलेंट प्रोटेस्टर, दे स्टार्टेड फायरिंग फ्रॉम इनसाइड द पुलिस स्टेशन, अंदर से गोली चलाना चालू कर दिए पूरे प्रोटेस्टर्स पे। उन्होंने बोले ऐसा बाहर से कुंडी लगा को तेल डाल के जला दिए पूरे पुलिसमैन को, दैट इज 22 पुलिसमैन, एग्जाम में क्वेश्चन आया है। What is Chauri Chaura answer? It was an incident which taken place in UP where protesters have burned the police station when police started firing from the inside the police station. It was burned where 22 policemen were burnt alive. Zinda jala di gaye. This made unhappy to Gandhiji. Gandhiji unhappy hue, jiski wajah se unhone non-cooperation movement ko cancel kar diye, withdraw kar diye. Ye question aaya hai exam mein one marks mein. What was the reason for the withdrawal of non-cooperation movement? तो बिकॉज ऑफ चौरी चौरा मूवमेंट गांधी जी विड्रो नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट, जिससे कई लोगों को तकलीफ भी हुई थी। तो ये चौरी चौरा इंसिडेंट वो है जिसमें 22 पुलिसमैन को जिंदा जला दिया गया था। ये कॉमन चीजें आपको मालूम रहना है। व्हाट वर द रीजंस फॉर द फेलियर ऑफ क्विट इंडिया मूवमेंट, क्विट इंडिया मूवमेंट के क्या फेलियर्स थे,
क्या रीजन थे जिसकी वजह से हम फेल हो गए, यू नीड टू रिमेंबर दैट। इसमें गांधी जी डू और डाई बोले थे आखिरी में, अब लड़ना है, मारना है, कैसा भी करके बोल को, ये चीजें याद रखना है। अचीवमेंट्स ऑफ सुभाष चंद्र बोस जी, सुभाष चंद्र बोस जी ऐसे जबरदस्त आदमी थे जो हमारे INA जो आज हमारे सामने है, रास बिहारी बोस, अंबेडकर जी के ऊपर जैसा कि एग्जांपल के तौर पे हम देख सकते हैं, हमारे को इजी से आंसर देने आता है, हु मेड इंडियास कॉन्स्टिट्यूशन या हु रोट इंडियास कॉन्स्टिट्यूशन, अंबेडकर जी। हु इज द फर्स्ट लॉ मेकर ऑफ इंडिया, अंबेडकर जी। हु रोट द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, अंबेडकर जी। अब ये क्वेश्चन जरा फिरा को आया, हु इज द चीफ आर्किटेक्ट ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, बोले तो नहीं आता हमारे, तो सेम अंबेडकर जी है, याद रहे। ये क्वेश्चन कॉमन कई बार एग्जाम में आया है बच्चों को कंफ्यूज करने के लिए। तो या हु इज द फादर ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन भी आ सकता है, ठीक है। ये पूरे क्वेश्चन अंबेडकर जी के हैं, याद रहने क्वेश्चन आपको याद रखना है। नाउ नेक्स्ट चैप्टर, सर कमेंट्स वगैरह कुछ है बच्चों पे? You will get description links in the description box after the class, boys. चलिए, so this is the next chapter. So what are the problem faced by independent India? As we all know, there are many problems which our country faced after independence.
Okay, so first you need to remember how many states were there. There were 562 princely states, boys, that you need to remember. Or yaad rande ke pure India ke states ko teen option diye gaye the. There were three options given to all princely states of India. First, either to join in Indian Union. Second, to go join in Pakistan Union. Third, to remain independent. ठीक है. Some have gone into Pakistan and majority of people have entered into India. अब तीन स्टेट नहीं आए थे, जूनागढ़, हैदराबाद, निजाम ऑफ हैदराबाद, जूनागढ़, जम्मू कश्मीर. इसके बारे में डिटेल आप रीडर में पढ़ लीजिए, ठीक है, उतना टाइम नहीं है. एंड उसके बाद सरदार वल्लभ भाई पटेल फर्स्ट होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. He took the responsibility of merging all princely states into Indian Union. और इन्होंने अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश करे और पूरे इंडिया के स्टेट्स को इंडियन यूनियन मिलाए. सबसे पहला क्वेश्चन इनके ऊपर क्या आता है? Who merged all Indian princely states into Indian Union? सरदार वल्लभ पटेल. Who is the first Home Minister of India? सरदार वल्लभ भाई पटेल. अब तीसरा क्वेश्चन आता है, Why he was called Iron Man of India? ये क्वेश्चन याद रखना है. Why सरदार वल्लभ भाई पटेल called Iron Man of India? Because he played an important role in merging all princely states into Indian Union. For that reason, he is considered as the Iron Man of India. अब ये linguistic basis के और question आता सबसे पहले, तो 1956 में India के पूरे states को reorganize किया गया on language basis. The first state to be formed was Hyderabad, ठीक है? That is Andhra Pradesh. एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है आपको कि फर्स्ट स्टेट टू फॉर्म ऑन लैंग्वेज बेसिस इन इंडिया वाज आंध्र प्रदेश. क्यों? बिकॉज देर वाज अ पर्सन कॉल्ड श्री पोटी श्री रामलु हु वेंट ऑन फास्ट फॉर 58 डेज देन ही डाइड. उसकी वजह से आंध्र प्रदेश सबसे पहला स्टेट जो है डिवाइड कर दे लैंग्वेज के बुनियाद पे. बाद में दूसरे स्टेट्स हुए. फजल अली कमीशन को अपॉइंट करे थे. एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है विच कमीशन वाज अपॉइंटेड टू फॉर्म इंडियन स्टेट्स ऑन लिंग्विस्टिक बेसिस, दैट इज लैंग्वेज बेसिस. फजल अली कमीशन 1956 में फर्स्ट नवंबर. इसीलिए एग्जाम में क्वेश्चन आता है व्हेन डू वी सेलिब्रेट राज्यसभा, या व्हाट इज द स्पेशल speciality of 1st November. We celebrate Rajya Sabha, that all the Indian states have been merged on, all the Indian states have been divided or bifurcated or separated on the basis of language in 1956 on 1st November. और हम 1st November को दो टाइप से जानते हैं. 1st November 1973 में पहले तो इसका हमारे कर्नाटका का नाम मैसूर स्टेट रखा गया. 1st November 1973 में it was renamed as Karnataka on the wish of Kannada Digas. इसीलिए इसको दो नाम से जाने, कन्नड़ा राज्यसभा एंड कर्नाटका राज्यसभा. हाउ डिड हैदराबाद ज्वाइन इंडियन यूनियन? ये 14 सितंबर से 17 सितंबर तक 3-4 दिन कंटिन्यू पुलिस एक्शन हुआ. उसके बाद में हैदराबाद जो है इंडियन यूनियन में मर्ज हो गया. निजाम एग्री टू ज्वाइन विथ इंडियन यूनियन. ओके, नो अबाउट द फर्स्ट चैप्टर ऑफ पोलिटिकल साइंस हिस्ट्री कम्स टू एन एंड हियर. पॉलिटिकल साइंस का पहला चैप्टर प्रॉब्लम्स ऑफ इंडिया एंड देयर सॉल्यूशंस. अगर आप पुरानी बुक में देखेंगे तो इसका नाम सबसे पहले 2011 में था, चैलेंजेस फेसिंग इंडिया. नाउ आफ्टर दैट इट हैज बिकम. रीजनल इंबैलेंस को खत्म करने के लिए 371J जो हमारे बिदर, गुलबर्गा, यादगीर, रायचूर, कोप्पड़, बागलकोट, ये इतने डिस्ट्रिक्ट्स जो दिया है, 371J भी हमारे को स्पेशल
एक मिलास जो है फ्रॉम ए टू जे इंडिया में पास करें, 371J जो है बिदर के वास्ते है, हमारे बिदर, गुलबर्गा, यादगीर, रायचूर, बेल्लारी वगैरह के वास्ते है। ये इसके अंदर आना है रीजनल इंबैलेंस क्वेश्चन में। कम्युनलिज्म से कैसा लड़ना, हिंदू मुस्लिम की लड़ाई कॉमन, आज भी देख सकते हैं कितनी प्रॉब्लम्स हमारे देश में इससे ताल्लुक हो रही है, इसको कैसा सॉल्व करना, यूनिटी कैसा बरकरार रखना, उसके ऊपर भी क्वेश्चन होंगे, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। व्हाट आर द मेजर्स अंडरटेकन टू चेक द अनएम्प्लॉयमेंट, क्या स्टेप्स लिए गए हैं अनएम्प्लॉयमेंट को चेक करने, दिस इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एफेक्ट्स ऑफ टेररिज्म, परसों भी पूछे, हर साल एग्जाम में एफेक्ट्स टेररिज्म के क्या है बता रहा है। टेररिज्म क्रिएट्स अ काइंड ऑफ फोबिया among the people, a fear and fear atmosphere, lots of death of the people, ठीक है, लोगों में एक तरह का डर होता है, कई लोग मर जाते हैं, ये टेररिज्म को खत्म करने के वास्ते क्या स्टेप्स लिए हम, से क्या इफेक्ट है पहले वो लिखना बाद में। मेजर्स टेकन टू इम्प्रूव द स्टेटस ऑफ वुमेन, ये तो हर साल कंपल्सरी है, फीमेल के स्टेटस को इंडिया में डेवलप करने के लिए, उठाने के लिए क्या किया गया है, हम देखेंगे 50% से ज्यादा रिजर्वेशन है कर्नाटका में जॉब्स के अंदर, ये सब चीजों के बारे में फीमेल्स का लिखना है, कंपलसरी क्वेश्चन है। नाउ नेक्स्ट चैप्टर ऑफ पॉलिटिकल साइंस, दैट इज फॉरेन पॉलिसी, सबसे पहला क्वेश्चन तो व्हाट आर द एम्स ऑफ इंडियाज फॉरेन पॉलिसी आएगा, जो आपको याद रखना है। इसमें और एक सबसे अहम चीज है कि फॉरेन पॉलिसी इंडिया की कौन बनाए, इट वॉज जवाहरलाल नेहरू जी, जवाहरलाल, ये भी याद रहने दे आपको कि कैसा कैसा क्वेश्चन पूछता हूं, हु क्रिएटेड या हु फॉर्म फॉरेन पॉलिसी ऑफ इंडिया, जवाहरलाल नेहरू जी, इंडियन फॉरेन पॉलिसी हेल टू, ये भी बिलोंग टू नेहरू जी, इस तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं उसके ऊपर, ठीक है। हाउ डज फॉरेन पॉलिसी ऑफ अ कंट्री एड, एड माने हेल्प, एक कंट्री कैसा डेवलपमेंट करती है, देखो बगैर अल्लाह ताला ऐसा निजाम बनाया है पूरी दुनिया का कि हर कंट्री के अंदर अल्लाह ताला अलग अलग रॉ मटेरियल रखे हैं ताकि सब जुड़ के रहें, तो ये कंट्री को डेवलप होना है तो इट के नॉट डेवलप बाय आइसोलेटिंग, माने सेपरेट होकर कोई कंट्री दुनिया में डेवलप नहीं हो सकती, हर कंट्री, ईच एंड एवरी कंट्री इज डिपेंडेंट ऑन अदर कंट्री, उसीलिए इंडिया के अंदर हमारे फॉरेन कंट्री, फॉरेन दूसरे कंट्री के साथ हमारा रिलेशनशिप होना जरूरी है। पंचशिला के ऊपर कई बार एग्जाम में पूछा है, पांच प्रिंसिपल साइन हो गए, इट वॉज साइन, पहले तो याद रखते, क्वेश्चन ऐसा भी आया है कि बिटवीन हुम, पंचशीला एग्रीमेंट वॉज साइन बिटवीन इंडिया एंड चाइना, इंडियन प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू जी, चाइनीज प्राइम मिनिस्टर चाउ एन लाई, इट वॉज साइंड इन 1956 में साइन हुआ, ये भी याद रखना है आपको। बाद में 1962 में इंडिया चाइना का अटैक भी हुआ, तो पांच शीला, पांच प्रिंसिपल्स थे, नॉन अग्रेशन, एक दूसरे पर अटैक नहीं करना, हेल्प ईच अदर, ठीक है, नो इंटरनल अफेयर्स, नो इंटरफियरेंस इन द इंटरनल अफेयर्स ऑफ द कंट्री, ये सब उनके प्रिंसिपल्स थे, याद रहने। व्हाई डज एडवोकेट डिसआर्ममेंट, डिसआर्ममेंट का वन मास में क्वेश्चन आता है, व्हाट इज डिसआर्ममेंट बोल के, एलिमिनेटिंग द स्टॉक बिल्डिंग एंड प्रोड्यूसिंग ऑफ वेपन्स, आंसर लिखे तो खत्म, आपको वेपन बनाना भी नहीं है, ऐसे वेपन को खत्म कर देना है, ज्यादा डेंजरस वेपन बनाकर लोगों को टेंशन नहीं देना है, उसे कहेंगे डिसआर्ममेंट, ठीक है। इट वॉज फर्स्ट स्टेटेड बाई इंडिया एंड यूएनओ, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको फॉरेन पॉलिसी से रहेंगे। नाउ व्हाई डू कंट्रीज नीड टू हैव गुड रिलेशनशिप, बगैर गुड रिलेशनशिप के हम एक दूसरे को हेल्प नहीं कर सकते, डेवलप नहीं हो सकते, ईच एंड एवरी कंट्री इज इंटरडिपेंडेंट ऑन ईच अदर। व्हाट आर द रीजंस फॉर द टेंशन बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान, ये भी कॉमन क्वेश्चन बहुत बार पूछे, कश्मीर इश्यू लियो, वाटर डिस्प्यूट है हमारे उनके बीच में, दीगर हमारे उनके बीच में प्रॉब्लम्स है, ये लिखना है। देन म्यूचुअल कोऑपरेशन दैट एग्जिस्ट बिटवीन इंडिया एंड रशिया, ये तो परसों भी पूछा है क्वेश्चन, कंपलसरी चार मास में या तो यूएसए इंडिया का पूछता है या रशिया इंडिया का, कंपलसरी क्वेश्चन आपको बोर्ड एग्जाम में चार मार्क्स में आना चाहना है कंपलसरी, ठीक है। अब रशिया हमको हमेशा डिफेंस के लिए मदद करता है और हमको इन्हें हमेशा फाइनेंस माने पैसों के लिए हमेशा अमेरिका मदद करता है। देखिए हमको इंडिया के अंदर हमारे जो भी जगह के फॉर एग्जांपल पावर प्लांट चालू करे थे, रोरकेला इन ओडिशा, बोकारो इन झारखंड, ठीक है, ये तीन चार जगह हमारे इंडिया में जो है पावर प्लांट चालू करने के लिए रशिया मदद करा था हमको, डिफेंस के क्या भी चीजें बनाना है रशिया मदद करता हमको,
पैसों की जब भी जरूरत पड़ती है यूएसए मदद करता है। जब इंडिया चाइना अटैक हुआ तब भी रशिया हमारे साथ था 1962 में, फिर जब 1965 में इंडिया पाकिस्तान अटैक हुआ तब भी रशिया हमारे साथ था। रशिया के साथ 20 साल का हम एग्रीमेंट करे थे पीस ट्रीटी 1971 to 1991, ये भी क्वेश्चन आ सकते हैं आपको, ठीक है 1970 to 1990। उसके बाद फिर रिलेशनशिप बिटवीन इंडिया एंड चाइना, इंडिया चाइना के बीच में रिलेशनशिप थोड़े दिन से खराब हो रही है, क्या रीजंस है? क्योंकि चाइना हमारे पे हमारा 10,000 स्क्वायर फीट हमारा जगह कब्जा कर लिया अटैक करके, फिर अब क्या बोलते हैं अरुणाचल प्रदेश भी मेरा अच्छा बोल रहा हूँ, ठीक है। दूसरे दीगर प्रॉब्लम्स हमारे चाइना के बीच में चल रही है, दैट यू नीड टू राइट इन आंसर इन दिस। ये क्वेश्चन कंपलसरी, इसमें के दो क्वेश्चन आते हैं, एक 4 मार्क्स में, 3 मार्क्स में, 2 मार्क्स में, 5 मार्क्स के ऐसे कंपलसरी इसमें से आता कोई चैप्टर में। ग्लोबल प्रॉब्लम्स एंड इंडियाज रोल, वर्ल्ड में मेजरली एक 4-5 कॉमन प्रॉब्लम्स है, जैसे कि आपका आर्म्स रेस है, हथियारों की लड़ी, अपार्टाइड है, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन, फिर आपको ह्यूमन राइट, डिनायल ऑफ ह्यूमन राइट्स है, ये कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स वर्ल्ड लेवल में है। व्हाट आर द मेजर प्रॉब्लम दैट वर एमर्ज्ड आफ्टर सेकंड वर्ल्ड वॉर, दैट इज 1945 के बाद, ये याद रखना है, दैट इज ह्यूमन राइट्स, डिनायल ऑफ ह्यूमन राइट्स, आर्म्स रेस, अपार्टाइड, अपार्टाइड, ये भी क्वेश्चन अपार्टाइड के ऊपर आया है। Where was the apartheid practice? First was practice in America. America में सबसे पहले start हुआ था ये, where majority whites ruled over minority blacks and made them as slave. ये America के अंदर it was ended by Abraham Lincoln. Whereas later started in South Africa, which was ended by Nelson Mandela, who became the first black president, who was encouraged by Gandhi ji. उसके ऊपर लिखना है। फिर उसके बाद विच इवेंट प्रोवाइडेड द स्ट्रेंथ टू स्ट्रगल ऑफ ह्यूमन राइट्स, कौन से इवेंट्स इसमें वर्ल्ड में हुए अभी तक जिसकी वजह से ह्यूमन राइट्स जो है डेवलपमेंट हुआ। अब ये बहुत ज्यादा अहम क्वेश्चन है एग्जाम में, मैं 2011 से देख रहा हूँ क्वेश्चन आ रहा है और हमेशा जरी भी चेंज नहीं है क्वेश्चन में स्पेलिंग एक भी। व्हाट वर द टू नोटवर्दी इवेंट दैट टुक प्लेस इन द डायरेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स, माने ह्यूमन राइट्स के लिए दुनिया में कौन से इंसिडेंट्स हुए थे? 4 इंसिडेंट हुए याद रखते, फ्रेंच रेवोल्यूशन, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, रशियन रेवोल्यूशन 1917 में हुआ था, 1794 कुछ जरा आप देख लीजिए, रशियन रेवोल्यूशन एक हुआ है, फ्रेंच रेवोल्यूशन एक हुआ है, अमेरिकन वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, फोर्थ 1947 में इंडियन स्ट्रगल, ये 4 ह्यूमन राइट्स के लिए दुनिया में लड़ाया हुए से है। दो कौन से भी आप एग्जाम में लिखे मार्क्स ले सकते हैं। फीचर्स ऑफ इकोनॉमिकली बैकवर्ड कंट्रीज, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, कोई भी लिख सकता है। कमजोर जो कंट्री पैसों के एतबार से रहती है उसके क्या फीचर्स है? दे आर हैविंग लार्ज नंबर ऑफ अनएम्प्लॉयड पीपल, पॉवर्टी इज वेरी हाई, पीपल डू नॉट हैव प्रॉपर मनी टू वेयर क्लोथ्स एंड बाय फूड्स, फिर दे डू नॉट, देयर पर कैपिटा इनकम इज वेरी लो, ये सब इस तरह के पॉइंट्स बना के आप लिख सकते हैं गरीब कंट्री में, ठीक है। व्हाट आर द मेजर्स टेकन बाय इंडिया टू इरैडिकेट इकोनॉमिकल इनइक्वालिटी, इंडिया हमारा क्या करा इकोनॉमिकल इनइक्वालिटी, माने वर्ल्ड लेवल में कुछ कंट्रीज अमीर कुछ कंट्री गरीब है, इनके बीच में जो डिफरेंसेस है सो खत्म करने हमारा देश क्या काम करे उसके ऊपर लिखना है। Yes, Stri Shakti program has been done for the purpose of developing or supporting the females. और excessive questions आ सकती हैं, बिल्कुल उसमें कोई शक नहीं है, ठीक है। ये questions important है, याद रखिएगा। Women self help group भी, yes, they have also been started for the purpose of developing or supporting the females. Now come forward. So what is social stratification? पहले याद, ये क्वेश्चन 1 मार्क्स में भी आ सकता है आपको, 4-3 मार्क्स में भी आ सकता है। स्ट्रैटिफिकेशन का क्वेश्चन हम ऐसा लिखेंगे, क्लासिफाइंग द पीपल एज अपर क्लास एंड लोअर क्लास ऑन द बेसिस ऑफ देयर इंटरेस्ट क्वालिफिकेशन देयर टैलेंट स्किल, 6-7 चीजें उनके बुनियाद पर जो डिवाइड करते हैं, डिस्क्रिमिनेशन जो करते हैं उसे सोशल स्ट्रैटिफिकेशन कहेंगे। उसके फीचर्स के बारे में लिखेंगे, 3 मार्क्स में अगर आया तो, 1 मार्क्स में आया तो खाली सोशल स्ट्रैटिफिकेशन। व्हाट आर द प्रॉब्लम ऑफ अनटचेबिलिटी, कन्फर्म 4 मार्क्स में क्वेश्चन है, कन्फर्म अनटचेबिलिटी की प्रॉब्लम तो आता है, या हाउ अनटचेबिलिटी इज अ सोशल इवेल को क्वेश्चन देता है, या व्हाट आर द मेजर्स टेकन बाय द गवर्नमेंट टू फाइट अगेंस्ट
untouchability. इसमें एक कॉमन याद रखना है, नेम द आर्टिकल विच वॉज पास टू एरेडिकेट अनटचेबिलिटी. बोलते आर्टिकल 17, आर्टिकल 17 वॉज पास्ड जस्ट टू स्टॉप दिस अनटचेबिलिटी एंड गवर्नमेंट हैज टेकन स्ट्रिक्ट मेजर्स टू एरेडिकेट अनटचेबिलिटी. प्रैक्टिसिंग अनटचेबिलिटी इज एन ऑफेंस. ठीक है, कहीं भी इसको ये करने नहीं देना है. जबकि हम देखेंगे पहले लोगों को मंदिरों में आने नहीं देते थे, पानी के टैंकर पे आने नहीं देते थे, कई ज्यादा प्रॉब्लम्स होते थे, मगर अंबेडकर जी अल्हम्दुलिल्लाह कई ऐसे कानून बनाए जिसकी वजह से आज अनटचेबल दे आर लीडिंग अ गुड लाइफ लाइक ऑल ऑफ अस राइट हु आर नाउ कंसिडर्ड एज एससी एसटी. नाउ कम ऑन नेक्स्ट, व्हाट इज डिविजन ऑफ लेबर. ठीक है, व्हाट आर द फैक्टर्स डिविजन ऑफ लेबर. स्किल है, एजुकेशन है, उनके उनके पास जो हुनर रहता है उसके बुनियाद पे डिवाइड होते हैं. एग्जाम में क्वेश्चन आता है व्हाट लीड्स टू डिवीजन ऑफ लेबर या डिवीजन ऑफ लेबर लीड्स टू डैश स्पेशलाइजेशन इज आंसर. डिवीजन ऑफ लेबर लीड्स टू स्पेशलाइजेशन, माने जब आप वर्क डिवाइड करेंगे लोगों के अंदर तो उसमें क्या होता है, आप एक फील्ड के अंदर माहिर हो जाते हैं, परफेक्ट हो जाते हैं आप. ओके, नाउ नेक्स्ट, डिफरेंशिएट बिटवीन ऑर्गेनाइज्ड एंड अनऑर्गेनाइज्ड. ये क्वेश्चन कन्फर्म लिख लीजिए बॉन्ड पेपर पे, ये क्वेश्चन चार मार्क्स में या तीन मार्क्स में कंपलसरी आता है. ऑर्गेनाइज्ड आर हैविंग, दे आर बाउंड विद रूल्स एंड रेगुलेशन, दे आर हैविंग फिक्स्ड टाइम, दे आर हैविंग फिक्स्ड सैलरी, दे आर हैविंग इंसेंटिव, दे हैव हेल्थ फैसिलिटी, ये सब इसमें नहीं है, मेरे को करना है. दे आर नॉट बाउंड विद रूल्स एंड रेगुलेशन, देयर सैलरी इज वेरी लो, दे डू नॉट हैव फिक्स्ड वर्क, फिक्स्ड आवर्स ऑफ वर्किंग, दे डू नॉट हैव हेल्थ फैसिलिटीज, ये सब लिखिए चार मास बॉक्स बना के. बेहतरीन मैं दी हूं आपको यहाँ डिस्कशन बॉक्स में देता हूं मैं, देखिएगा. व्हाट आर द चैलेंजेस फेस्ड बाय अनऑर्गेनाइज्ड पीपल, क्या क्या तकलीफें फेस करना पड़ता है, दैट यू गोना राइट. ठीक है, नाउ नेक्स्ट चैप्टर इज अबाउट सोशल मूवमेंट. ओके, एक्सप्लेन द नेचर ऑफ मोब. सबसे पहली चीज याद रख लो, व्हाट इज मोब. अगर वन मास में क्वेश्चन आया तो आप लिखेंगे मोब इज अ टेम्पररी असेंबली ऑफ पीपल गैदर्ड एट अ पर्टिकुलर प्लेस विदाउट एनी मोटिव एंड एम और इंटेंशन और प्लान. ठीक है, इसे कहेंगे टेम्पररी असेंबली जो रहेंगी, लोगों की एक पर्टिकुलर जगह जमा होना, उसे मोब कहेंगे. अब एग्जाम्पल ऑफ मोब अगर पूछा तो बोलेंगे पीपल गैदर्ड एट अ पर्टिकुलर अराउंड एन एक्सीडेंट, एक जगह एक्सीडेंट हुआ लोगों थे, या पीपल कलेक्टिंग टिकट्स एट पर्टिकुलर थिएटर, ये भी एग्जांपल आप लिख सकते हैं. नाउ मोब वायलेंस, व्हाट इज मोब वायलेंस. अगर वन मास में व्हाट इज मोब वायलेंस आया तो हम बोलेंगे द वायलेंट बिहेवियर ऑफ मोब इज कॉल्ड मोब वायलेंस. ठीक है, दिस इज वर्ड. व्हाट आर फीचर्स, आप पढ़ के आराम से लिखिए. शिपको मूवमेंट, वेयर वाज शिपको मूवमेंट स्टार्टेड, इट वाज स्टार्टेड इन यूपी. According to this, in Chipko movement, females have hugged the trees and they did not let the robbers to cut it off. And they said, first cut us, then cut on trees. So, ye Chipko movement UP mein tha, Sundar Lal Bahuguna iske leader the. Ye bhi question aap likh sakte hain, Bahuguna. Taiga vegetation kon chalu kare the? Dr. Shivram Karant, yaad rakhiye. Explain the environmental movements, their meaning and nature. कई environmental movements हुए, alcohol movement हुए, कईगा अपिको movement, चिपको movement, कईगा vegetation, right? So कई movements हैं, उनके बारे में आपको याद रखना है, लिखना है. 1-2 marks में आ सकते हैं, 3 marks, 2 marks में आना है तो ये इसमें के जाएंगे खाली आपको. Now all questions are of 1 mark from this chapter and there are no long questions from this chapter. माने ये India's position and extension जो है इसमें खाली short answers है 1 mark के name the line which passes from the center of India, Tropic of Cancer. What is the other name of Tropic of Cancer? 23.5 east longitude. Name the line which passes from Allahabad, 82.5 east longitude. What is the importance of 82.5 east longitude? It is the standard line of Indian, it is based on Indian standard time, IST. ठीक है, ये कुछ general question उसके अंदर के आ सकते हैं 1 mark में. India का coastal area कितना है, कितने किलोमीटर है, 6100. Land area कितना है, ये सब चीजें question commonly इसमें क्या आ सकती है 1 mark में आपको. Now Indian physiography, second chapter of geography. इसके अंदर आपको सबसे पहला question, what are the major physical divisions of India? ठीक है, चार रहेंगे. नॉर्दर्न प्लेन, ठीक है, फिर उसके बाद नॉर्दर्न ग्रेट प्लेन, पेनिनसुलर प्लेटो, कोस्टल प्लेन्स, चार है. सबसे इसमें कॉमन क्वेश्चन वन मास में आता है, विच इज द बिगेस्ट
फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया बोले तो पेनिनसुलर प्लेटो बोल के आप याद रखना है, पेनिनसुलर प्लेटो ये याद रखें। इट वॉज द लार्जेस्ट, इट इज द लार्जेस्ट डिवीजन, फिजिकल डिवीजन ऑफ इंडिया। फिर उसका राइट अबाउट सिवलिक, एज वी नो देर आर थ्री डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ हिमालय। सबसे पहले टॉप हिमालय जो है उसके हिमाद्री कहेंगे, उसको आप हिमालय को हिमाद्री को और एक नाम भी बोल सकते हैं आप दी टॉपर हिमालयस। सेकेंड आपको बीच में मिलेगा हिमाचल, यू कैन इट कॉल एज मिडल हिमालयस। थर्ड सेंट्रल हिमालय भी बोल सकते हैं आप उसको। थर्ड सिवलिक which is also called as foothills of Himalaya, ये भी याद रहते एग्जाम में उन्हें, ये भी बोलता है सिवलिक को। सिवलिक्स आर द रिसेंटली फॉर्मड लैंड मैसेस, दीज आर ऑल्सो कॉल्ड एज फुटहिल्स ऑफ हिमालय। इस तरह से सिवलिक के बारे में लिखना है, आपको क्वेश्चन आया है कई बार। डिफरेंस बिटवीन ईस्टर्न गार्ड वेस्टर्न गार्ड, ईस्टर्न गार्ड्स आर लोअर देन द वेस्टर्न गार्ड, दे आर सेपरेटेड बाय द रिवर्स, वेस्टर्न गार्ड्स आर नॉट सेपरेटेड बाय द रिवर। इस तरह से आप दोनों के बारे में भी एक बॉक्स बना के या लाइन डाल के बीच में इधर इधर दोनों के पॉइंट्स लिखिए, दो दो पॉइंट्स मिनिमम लिखिए। दो मास में आता है, तीन मास में आता है। इंपॉर्टेंस ऑफ पेनिनसुलर प्लेट, यहाँ पे लार्जेस्ट फिजिकल डिवीजन है इंडिया का, और उसके अलावा मिनरल सबसे ज्यादा यहीं है इंडिया में, बहुत ज्यादा लोग भी यहीं रहते हैं, ये सब बना के आप लिखना है। एक्सप्लेन द डिफरेंस बिटवीन वेस्टर्न कोस्टल प्लेन एंड ईस्टर्न कोस्टल प्लेन, ये कॉमन क्वेश्चन आपको ये चैप्टर में से आ सकते हैं। Now next, what are the factors influence in India's climate? ये कौन सा फैक्टर है वो याद रखना है आपको। Then what are the major seasons of India? ये तो चार सीजन सबको मालूम है, summer, winter, retreating and rainy. Explain the process of southwest monsoon. किस तरह से बारिश हमारे इंडिया में आती है, southwest monsoon की तरफ से आती है। और याद रख दिए कि rainy season is also called as southwest monsoon season. याद रख दिए क्वेश्चन आपको एग्जाम में वन मार्क्स में आया है। Describe the situation of the summer season, summer climate. इसके ऊपर भी क्वेश्चन आपको आ सकता है। इंडियन सॉइल्स सबसे पहले याद रखें, सिक्स टाइप ऑफ सॉइल हमारे है इंडिया में, रेड सॉइल, ब्लैक सॉइल which is also called as rigor soil, फिर laterite soil, mountain soil, desert soil, right? ये छह टाइप के soils आपको पूरे याद रखना है, type soils के name बोलो बोले तो। What are the characteristics of red soil आया exam में, difference between red soil and rigor soil आया question, main causes of soil erosion, deforestation, floods वगैरह जो भी है वो reasons लिखना है आपको, effects of soil erosion, crops fail हो जाती है, fertility चली जाती है, ये सब चीजें क्रॉप्स उगा नहीं सकते हम, ये सब बोला। मेथड्स टू सॉइल कंजर्वेशन, क्या मेथड फॉलो करना है हमारे को, एफॉरेस्टेशन करना है, ठीक है, फ्लड्स को कंट्रोल करना है, जो भी मेथड्स है दैट यू नीड टू फॉलो, ये आपको लिखना है, थ्रू दैट वी कैन कंजर्व द सॉइल बिल के। नाउ मेंशन इंडियन फॉरेस्ट रिसोर्सेस, अब फॉरेस्ट कितने टाइप के वो भी याद रखना जरूरी है आपको, ट्रॉपिकल है, डेसिडियस फॉरेस्ट है, मानसून फॉरेस्ट है, राइट, एवरग्रीन फॉरेस्ट है, फिर और एक क्या है, ग्रासलैंड्स है, ये सब आपको नाम याद रखना है फॉरेस्ट के। मेजर्स फॉर द कंजर्वेशन ऑफ फॉरेस्ट, नेम द नेशनल पार्क्स ऑफ कर्नाटका। हम अगर इंडिया में चार नेशनल पार्क्स है, नॉर्मली हम आपको तीन रीडर के अंदर मालूम है, नागरहोले है और बंदीपुर है, फिर बनरघट्टा नेशनल पार्क है, नागरहोले, बंदीपुर नेशनल पार्क, बनरघट्टा नेशनल पार्क, अंशी नेशनल पार्क, ये चार नेशनल पार्क हमारे कर्नाटका में है, याद रखना आपको ये भी, तीन तो कम से कम एग्जाम में लिखिए। मेंशन द फीचर्स ऑफ ट्रॉपिकल डेसीडियस फॉरेस्ट, बहुत ज्यादा घने रहते हैं जंगल, ये बोलना है। एवरग्रीन फॉरेस्ट, हमेशा ग्रीन रहते हैं, हद से ज्यादा यहाँ बारिश होती है इसीलिए ग्रीन रहते हैं, ठीक है, ये सब बताना है आपको। ये शेड द लीव्स ड्यूरिंग समर, फिर उसके बाद कॉजेस ऑफ डिस्ट्रक्शन ऑफ फॉरेस्ट, फॉरेस्ट कॉज क्यों खत्म, अर्बनाइजेशन की वजह से, डिफॉरेस्टेशन की वजह से, कैसा बचाना है, दैट यू नीड टू राइट। ये कॉमन क्वेश्चन है पांच छह जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर से। अगर आप, मैं जितने क्वेश्चन बता रहा हूँ इतने क्वेश्चन करेंगे तो आराम से आप 60-70 मार्क्स 80 में सोशल में ले सकते हैं गारंटी के साथ। नाउ
इंडियन वाटर सोर्सेस व्हाई इरिगेशन इज इंपॉर्टेंट. पहले तो याद रखना आपको व्हाट इज इरिगेशन, आर्टिफिशियल सप्लाई ऑफ वाटर. राइट, इंडियन ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन. सबसे पहले व्हाट इज ट्रांसपोर्ट? ट्रांसफरिंग गुड्स फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर प्लेस. ट्रांसफरिंग गुड्स, पैसेंजर और मे और आइडियाज फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन इज कॉल्ड ट्रांसपोर्ट. कम्युनिकेशन, कन्वीइंग द मैसेज फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन इज कॉल्ड कम्युनिकेशन. इंपॉर्टेंस ऑफ रेलवे ट्रांसपोर्ट, इंपॉर्टेंस ऑफ रोड ट्रांसपोर्ट सबसे ज्यादा पूछा है एग्जाम में हर साल, तो वो भी लिखना है. एक्सप्लेन द इंपॉर्टेंस ऑफ एयरवेज, ये भी याद रखिएगा. डिफरेंट टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन, ये डिफरेंट टाइप्स के अंदर आप न्यूज रिपोर्टर, न्यूज ले सकते हैं, रेडियो ले सकते हैं, ठीक है, मास कम्युनिकेशन, ये सब चीजें इसके अंदर आएंगे. इंपॉर्टेंस ऑफ कम्युनिकेशन परसों पूछा है आपको, ठीक है, ये इतने क्वेश्चन इसमें के इंपॉर्टेंट है. इंडियन इंडस्ट्रीज में आपको कॉमन क्वेश्चन आता, सबसे पहले व्हाट इज मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री, याद रखें. मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज क्या है? Conversion of raw material into finished product or ready product is called manufacturing industries. अब ये सबसे अहम है और कंपल्सरी है. What are the factors responsible for the location of industry? Availability of water, electricity, government policy, capital, land, skilled and unskilled workers, transportation facility, communication facilities, ठीक है, और environment, ये नौ चीजें हैं. आप कौन से भी आठ छह पॉइंट में लिखना है, because this is going to be for 3 months compulsory. Distribution of cotton textile industries, importance of knowledge based industry जो सबसे ज्यादा चल रहा है, where human knowledge is important to work. Mention sectors and steel industry, iron and public sector industries माने government के. Major industrial regions कौन से हैं? पहले याद रखें कितने टाइप के इंडस्ट्रीज इंडिया में हैं. एग्रो बेस्ड इंडस्ट्री जो खेती बाड़ी के प्रोडक्ट के हैं, मिनरल बेस्ड इंडस्ट्रीज, केमिकल बेस्ड इंडस्ट्रीज और फॉरेस्ट बेस्ड इंडस्ट्रीज जो पेपर इंडस्ट्री है. फिर लास्ट इज नॉलेज बेस्ड इंडस्ट्रीज, पांच टाइप के इंडस्ट्रीज है, ये भी याद रखें. नाउ इंडियन नेचुरल डिजास्टर्स, नेचुरल डिजास्टर कौन से है? फ्लड्स है, सुना तुम्हारा क्या बोलते हैं, अर्थक्वेक है, ठीक है, फ्लड्स, अर्थक्वेक, एवलैंक, सुनामीस, ये सब नेचुरल डिजास्टर मालूम रहना है. इफेक्ट्स क्या रहेंगे फ्लड के? सबके इफेक्ट कॉमन है, याद, ठीक है, लैंडस्लाइड रहेंगे, फ्लड रहेंगे, अर्थक्वेक रहेंगे, फ्लड्स कॉमन रहेंगे, प्रिवेंटिव मेजर्स भी थोड़े बहुत कॉमन रहेंगे, सिमिलर्स, ये इतने क्वेश्चंस में से आ सकते हैं. आपको मेजर्स क्या लेना है हमको? डेवलपमेंट फर्स्ट चैप्टर, एक क्वेश्चन आ सकता है, देखो, डेवलपमेंट ऑफ विलेजेस इज द ट्रू डेवलपमेंट ऑफ इंडिया सेड बाय गांधी जी, ये क्वेश्चन भी कई बार आया है, ठीक है.
एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स ऑफ डेवलपमेंट, रीजंस फॉर अंडर डेवलपमेंट, क्यों गरीबी है, एचडीआई क्यों लो है, क्या कॉजेस है, कंट्रीज के डिफरेंसेस, जेंडर डिस्क्रिमिनेशन क्यों ज्यादा है, वुमेन कैसा डेवलप करेंगे वुमेन को, उसके ऊपर क्वेश्चन आएंगे। रूरल डेवलपमेंट 70 साल होने के बाद भी हमारे कंडीशन हमारे देश की अभी भी ऐसी है क्यों, ऐसा क्वेश्चन पूछ सकता है या ये क्वेश्चन आ सकता है, हाउ इज द इकोनॉमिक सिचुएशन ऑफ द रूरल एरियाज ऑफ इंडिया, विच आर द की फीचर्स ऑफ पंचायत राज, पंचायत राज कौन बोले, गांधी जी, जिसको ग्राम स्वराज्य बोलेंगे हम। पंचायत राज के 3 टायर है, ग्राम सभा, सॉरी ग्राम पंचायत, तालुका पंचायत, जिला पंचायत, ठीक है, ये भी याद रखना जरूरी है, 3 टायर है इसके। एक्सप्लेन गांधी जी इस कॉन्सेप्ट ऑफ ग्राम स्वराज्य, इसके ऊपर भी क्वेश्चन आया है आपको, डिसेंट्रलाइजेशन, बल्कि व्हाट इज डिसेंट्रलाइजेशन भी दिया, देखिए साल प्रिपेटरी में, व्हाट इज द रोल ऑफ पंचायत राज इंस्टीट्यूशन इंडिया, कंपलसरी क्वेश्चन है ये तीनों में से, फीचर्स या रोल उसका, कंपलसरी 4 मार्क्स में क्वेश्चन आता है। बैंकिंग ट्रांजेक्शन में व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बैंक, डीलिंग विथ मनी, डिपॉजिटिंग द मनी बाय द कस्टमर्स, विदड्रॉइंग द मनी, गिविंग डिफरेंट सर्विसेज ऑफ कार्ड्स, सेफ्टी डिपॉजिट, लॉकर, ये सब लिखना है। फंक्शंस ऑफ बैंक, एडवांटेजेस ऑफ ओपनिंग अ बैंक अकाउंट, सेविंग बैंक अकाउंट बहुत ज्यादा बढ़ रही क्यों, सर्विसेज बैंक क्या क्या देता है हमको, ये कॉमन क्वेश्चन कंपलसरी आते हैं बोर्ड एग्जाम में। एंटरप्रेन्योरशिप, क्रिएटिविटी, एक्टिविटी, हाउ, व्हाट आर द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ, ये डायनामिज्म, राइट, क्रिएटिविटी के ऊपर डायनामिज्म, रिस्क टेकिंग, ठीक है, टीम लीडर, ये सब इनके कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, दैट यू नीड टू वॉच एंड रीड इट, ये कंपल्सरी क्वेश्चन आता है, हर साल ये क्वेश्चन आ रहा है, कभी कभी ये आ रहा है, ठीक है। फंक्शंस ऑफ एंटरप्रेन्योर भी आया है, एरिया सेल्फ हेल्प इंप्रूवमेंट, ये तीन तो याद रखिए इंपॉर्टेंट कंपल्सरी। लास्ट चैप्टर ऑफ योर सिलेबस, कंज्यूमर एजुकेशन, इन दैट प्रॉब्लम्स ऑफ फेस बाय कंज्यूमर, ये क्वेश्चन आ सकता है सबसे पहले, और एक इसके ऊपर कॉमन और एक क्वेश्चन ये है कि सबसे पहले कंज्यूमर एजुकेशन, कंज्यूमर राइट्स के लिए दुनिया में कौन लड़ रहा है, जॉन एफ केनेडी यूएसए में, ठीक है, 3 राइट्स उन्होंने पास करने लगा है, जिसकी वजह से आज हम हर साल 15 मार्च को वर्ल्ड कंज्यूमर डे सेलिब्रेट करते हैं, जिस तरह से 10 दिसंबर 1948 को ह्यूमन राइट पास करे थे, एवरी ईयर ऑन 10 दिसंबर वी सेलिब्रेट ह्यूमन राइट्स डे। या व्हाट आर द राइट गारंटी टू कंज्यूमर, मेंशन द स्टेजेस ऑफ कंज्यूमर, ये नेशनल कमीशन बनाए, स्टेट कमीशन बनाए, डिस्ट्रिक्ट फोरम, 3 बनाए हैं, याद रखें, ठीक है। मेथड्स टू फॉलो अप, फाइल अ कंप्लेंट अंडर द कंज्यूमर कोर्ट, यहाँ मेथड कोई ज्यादा कोई प्रोफॉर्मा नहीं है, आप हाथ से लिखे एप्लीकेशन दे सकते हैं, 10 रुपए से लेके 10 करोड़ तक, कितने भी कोड के अंदर, अलग अलग जगहों पे आपको स्टेट लेवल नेशनल लेवल में जाना है आपकी एप्लीकेशन के लिए, हाथ से लिखे दे सकते हैं, कोई लॉयर रखने की जरूरत नहीं, आपका केस आप खुद लड़ना है, मगर आपके पास रिसिप्ट रहना और जो आइटम जिसके पास से लिए कंपनी का डिटेल रहना, जो भी दुकान से आप लिए हैं, वो सब चीजें आप रहे तो आराम से आप केस लड़ सकते हैं। ओके, नाउ स्कीम ऑफ वैल्यूएशन इज इन द डिस्क्रिप्शन बॉयज, गाइस यू हैव टू डाउनलोड इट फ्रॉम देयर, व्हिच इज इन द विजडम इंस्टीट्यूशन यूट्यूब चैनल, मैं बता दूं कहां है ये, कुछ मैप बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट मैप के लोकेशन है, देन यू नीड टू रिमेंबर अलॉट। सबसे पहले आपको सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला इंदिरा कॉल, दूसरा है एग्जाम में आपको रौली, एक बार पूछा है खाली, ज्यादा नहीं पूछा, और उसके बाद विंध्या रेंज, इससे पहले 2-3 बार पूछा है एग्जाम में, देन यू हैव कन्याकुमारी, लास्ट का याद रह जाता आराम से आपको, देन हियर इन दिस मैप बाकरा सबसे ज्यादा बार पूछा है, बाकरा नंगल आता है या बाकरा आता है, देन ये रायहन प्रोजेक्ट न्यू आया सो यूपी में, इसके ऊपर याद रखिएगा, कोसी प्रोजेक्ट, कई बार कोसी रिवर कहाँ है बोल के पूछा है एग्जाम में, तुंगभद्रा 1-2 बार पूछा है, कावेरी रिवर 3-4 बार पूछा है एग्जाम में, ठीक है, ये याद रखें आपको इतने इसमें के। फिर ये मैप में आपको इन दिस मैप यू नीड टू रिमेंबर गल
Chennai, sorry, Kochi, which is called Queen of Arabian Sea, Kerala, ये भी क्वेश्चन आया है. मंगलूर भी आया है कई बार, which is called Gateway of Karnataka. विशाखापट्टनम भी लोकेशन में आया है, मैप लोकेशन में, which is called Gateway of Andhra Pradesh. कलकत्ता पोर्ट याद रखिएगा. और ये पोर्ट बिलेर जो अंडमान निकोबार आइलैंड में आता है, ये भी एक दो बार एग्जाम में आया है. पोर्ट बिलेर, इट इज एयरपोर्ट भी यही है और पोर्ट भी यही है, ठीक है. ये इतने इसमें आप में से याद रखिएगा. मैप लोकेशन, ये पूरे जो मैप बता रहा हूँ आपको मैं, ये पूरे मैप्स आपको मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ, माने जो नोट्स है उसके साथ में लास्ट में डाउनलोड कर लीजिए. ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर सबसे ज्यादा बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के 23.5 भी बोलता है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी बोलता है एग्जाम में, कंफ्यूज मत हो जाइएगा. और ये कोयम्बतूर को भी एक याद रख लीजिए, ठीक है. इतने मैप लोकेशन आप याद रखिए मिनिमम, कम से कम एग्जाम में 4 out of 4 लेने के लिए, ठीक है. This is my WhatsApp number, boys. 97386466649. If you have any queries, any notes, any particular problem you have related to the subject, you can send me a message, right? Okay, all the best for your board SLC board examination, boys. Thank you so much for being with us. मैं आसिफ सर का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा विजडम मैनेजमेंट का, जो ये वेबिनार्स ऑर्गेनाइज किए फॉर ऑल मीडियम स्टूडेंट्स to score high in all their subjects by different subject experts of Karnataka. Apart from these guys, ye discussion box se kis tarah se aapko download karna hai, that I'm going to show you once. Ye dekhiye, main yahan bata raha hu aapko ek bar. आप देख लीजिए, ये 5 चीजें जो है मैं रखा हूं आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, रख रहा हूं बॉस ये 5 चीज, बॉयस ये 5 चीजें याद रखिएगा. सबसे पहली चीज इसके अंदर रखा हूं मैं, सोशल पासिंग पैकेज 30 to 40 marks. आई होप दिख रहा होगा आपको. हाँ आप देखिए, यस यस बॉयस, हैव अ लुक वंस. ये 30 to 40 marks के वास्ते जो बच्चे डर रहे हैं कि मैं एग्जाम में पास होता हूँ कि नहीं सोशल के, तो वो लोग ये डाउनलोड कर लें 30 to 40 वाला पैकेज. और जो बच्चे 30 to 40 नहीं, थोड़ा ज्यादा लेना चाह रहे हैं 50 to 60 के लिए, उन्होंने ये पैकेज डाउनलोड कर लीजिए.
और जो बच्चे 70 टू 80 लेना चाह रहे हैं, दे हैव टू डाउनलोड दिस पर्टिकुलर फाइल। अपार्ट फ्रॉम दिस, ये सोशल मॉडल पेपर है 6 विदाउट आंसर्स। अगर आप ये 6 मॉडल पेपर भी अगर सॉल्व करते हैं तो यू आर गोइंग टू गेट अ गुड रिजल्ट इन सोशल। ये इस तरह से आपको लिंक रहेंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वॉइस। ये देखिए इस तरह से बॉयज आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाती है, ठीक है। ये पासिंग पैकेज के वास्ते अलग अलग रखे हुए हैं यहाँ पे लिंक्स, यू हैव टू डाउनलोड इट फ्रॉम, इसके ऊपर क्लिक करते हैं इसकी डाउनलोड हो जाती है फाइल आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ सब्जेक्ट में देख सकते हैं आप, स्कीम ऑफ वैल्यूएशन में देखिए यहाँ पे 4-5 पॉइंट दिया है, एनी 4 लिखो बोल रहा है। इस तरह से आपको पॉइंट्स एग्जाम में रहेंगे, यू नीड टू राइट एनी फ्यू पॉइंट्स। यहाँ भी देखिए 5 है, 4 लिखो बोल रहा है। डिफरेंशिएट जब आप करेंगे तो इस तरह से करेंगे, हर एक ने 4-4 पॉइंट दिए। देखिए यू हैव टू राइट एनी 2, अगर इसको छोड़ के दूसरा कोई अगर आंसर आप लिखते हैं देन यू आर गोइंग टू लूज योर मार्क्स इन एग्जाम। यहाँ भी देखिए आप 5 पॉइंट दिए हैं, 6 पॉइंट दिए हैं, एनी 4 आपको लिखना। अगर इन चार, व्हाट आर द कॉजेस ऑफ सॉलिड रिजल्ट में, अगर आप इसमें के 4 पॉइंट भी अगर नहीं आएंगे तो कंपलसरी आपके बोर्ड में मार्क्स जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा आप देख सकते हैं 3 मार्क्स, ये 4 मार्क्स, सब में इस तरह से सेम है। एक्स्ट्रा पॉइंट दिए सोए बोर्ड में, इसमें से पॉइंट्स अगर आप लिखते हैं तो 100% मार्क्स मिलते हैं, वरना मार्क्स नहीं मिलते। तो ये भी जरा डाउनलोड कर लीजिए आप, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में से डाउनलोड कर लेके पढ़ लीजिए। ऑल द बेस्ट फॉर योर एग्जाम। और एक इंपॉर्टेंट ये भी है आपके लिए कि हम नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह सेकेंड ईयर के भी हम क्लासेस चालू करने वाले हैं। सेकेंड ईयर के भी हर सब्जेक्ट में हाईएस्ट मार्क्स कैसा लेना है वो भी हम नेक्स्ट वीक में इंशाल्लाह चालू करेंगे। तो आपके सेकेंड ईयर के जो भी फ्रेंड्स है सेकेंड ईयर में पढ़ रहे, सो ऑल सब्जेक्ट्स के लिए इंग्लिश आई विल बी टेकिंग द, तो उनको भी इन्फॉर्म करिए दैट दे हैव टू अटेंड द क्लास टू पास और टू गेट हाईएस्ट मार्क्स इन द सब्जेक्ट। ओके, थैंक यू सो मच गाइस for joining with us and connecting with all of us, all the subject staff of different subjects for your board examination. And I'm thankful of Almighty Allah that Allah Ta'ala has given us a chance to serve you people, help you people to solve your cram topics, solve your confusions, queries, and help you people to pass with a good percentage in board examination. I hope my class has helped you a lot. And inshallah, I'm praying for you all. May Allah pass you all with the expected percentage of you and your family members. And also help you, Allah Ta'ala, may Allah help you people to work hard to get the expected percentage. Thank you so much. Study hard. Don't fear. Just trust on Almighty Allah and work and write well in your examination. Thank you so much. Bye. Allah Hafiz.